हाय गाइस, तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर एक इंडियन स्प्रिट है। एक नहीं भाई, तीन तीन इंडियन स्प्रिट डॉग है। देखिए वहाँ पर दो इंडियन स्प्रिट बहुत ही मज़े से खेल रही है। तो देखो कितना हेल्दी डॉग है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मज़े करता है। ठीक है, उसके बाद जो बात है भाई, ये दोनों फ्री के लिए नहीं है भाई, ये सेल के लिए है। लेकिन मैंने फ्री कहाँ हो इसलिए फ्री दूंगा वहाँ पर। और एक इंडियन स्प्रिट डॉग है, उसे मैं फ्री में दूंगा। ये जो इंडियन स्प्रिट देख रही हो, ये सिर्फ अगर कोई लेना ख़रीदना चाहते हो तो मैं उसे बेचूंगा। और एक फ्री है, फ्री के लिए मैं दूंगा। ठीक है, देखिए भाई, मैं सब मेरे पास जितने भी डॉग आती है, मैं सारे के सारे डॉग नहीं बेचता हूँ, एक ना एक फ्री देता हूँ। अगर मेरे पास 3 डॉग की बच्चे होती है तो मैं 2 बेचता हूँ, एक फ्री में देता हूँ। ठीक है, तो भाई आप लोग ये डॉग अगर लेना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। क्योंकि भाई सारे लोगों को तो मैं नहीं दे सकता हूँ। अगर जो लोग मुझे सपोर्ट करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा, लाइक करेगा, उसे ही मैं दूंगा। और कमेंट करके बताना कौन लेना चाहते हो। ठीक है, मैं दूंगा। और यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे आपको वीडियोस मिल जाएगी कि कहता है भाई ये लैब्राडोर ले जाओ फ्री में, जर्मन शेफर्ड ले जाओ। भाई वो सब झूठ है भाई, सारे लोग नहीं देते हैं। लेकिन भाई मैंने कहा हूँ इसलिए आप लोगों को ज़रूर दूंगा। ठीक है, तो वीडियो देखिए, बहुत ही अच्छा हेल्दी डॉग है। ये सिर्फ मुझे पैसा भी चाहिए, मैं तीनों का फ्री दे सकता हूँ। लेकिन भाई मुझे भी थोड़ा खर्चा होता है डॉग के रखने में, इसलिए हम थोड़ा 2 बेचेंगे, एक फ्री में देंगे। ठीक है, देखते रहिए वीडियोस, एंजॉय कीजिए। ओके, नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करके रखना। आज जिससे भी डॉग चाहिए भाई मुझे कमेंट करना, मैं एक डॉग तो फ्री में दूंगा ही दूंगा, एकदम पक्का भाई। ठीक है, आप कमेंट करना। ये देखिए दोनों डॉग बहुत ही हेल्दी है। ये जो डॉग दिखाई रही है, ये इस डॉग को मैं फ्री में दूंगा। ठीक है, ये नहीं कि फ्री में दे रहा हूँ इसके मतलब ये डॉग बहुत ही बीमार है, ऐसा नहीं है। ये डॉग बहुत ही हेल्दी है, आप देख सकते हो, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकती हो। ये बहुत ही हेल्दी डॉग है, बहुत ही मज़े से रहता है, देखते बहुत ही हेल्दी है। ये देखिए कितना एक्टिव डॉग है, देखिए बहुत ही अच्छा डॉग है। और वो जो दोनों डॉग है, वो दोनों डॉग मैं बेचूंगा सेल के लिए। ठीक है, ये जो डॉग है ये थोड़ा फ्री है, बहुत ही छोटा है, अभी इसका उम्र ज़्यादा नहीं है। ठीक है, बाय बाय।